इस बार बिल्कुल मुख्तलिफ। ख्याल और कहानी, न बारिश न परानी याद, न वही जज्बाती अंदाज। आखिरी बस रात के 11:55 हो चुके थे। बस स्टॉप तकरीबन खाली था। सड़क के दोनों तरफ दुकानों के शटर बंद थे। बिजली के चंद बल्ब जर्द रोशनी फैला रहे थे और दूर कहीं किसी गाड़ी के गुजरने की आवाज कभी कभार खामोशी को तोड़ देती थी। वो शख्स बेंच पर अकेला बैठा था। उसके हाथ में एक छोटा सा बैग था और जेब में सिर्फ इतने पैसे थे कि घर तक पहुंचने के लिए बस का किराया अदा हो सके। वो बार बार सड़क के उस तरफ देखता जहां से आखिरी बस आनी थी। 5 मिनट बाकी थे। हर एक अचानक उसके मोबाइल की बैटरी खत्म हो गई। इसने फोन जेब में रखा और गहरी सांस ली। आज का दिन उसके लिए बहुत मुश्किल था। काम की जगह पर उससे एक बुरी गलती हुई थी। अफसर ने सबके सामने डांटा था। साथियों ने नजरी चुरा ली थी और वापसी पर उसे मालूम हुआ था कि जिस काम के लिए उसने कई हफ्तों से मेहनत की थी वो भी मंसूख हो गया है। वो बस उस स्टॉप पर बैठा सोच रहा था, आखिर मेरे साथ ही क्यों? ये सवाल उसके ज़हन में बार बार आ रहा था। फिर दूर से बस की रोशनियां नजर आए। वो फौरन खड़ा हो गया, बस करीब आई, दरवाजा खिला, मगर उसने कदम अंदर रखने से पहले पीछे मुड़कर देखा। सड़क के किनारे एक बूढ़ा शख्स खड़ा था। उसके हाथ में एक भारी थैला था और चेहरे पर थकन। बस के दरवाजे बंद होने वाले थे। वो एक लम्हे के लिए रुका, फिर उसने ड्राइवर से कहा, 1 मिनट जरा इंतजार करे। वो वापस गया, बूढ़े का थैला उठाया और उसे बस तक ले आया। बूढ़ा शख्स हैरान होकर इसे देखने लगा। बेटा, तुम्हें देर हो जाएगी। वो मुस्कुरा कर बोला, आज वैसे भी बहुत देर हो चुकी है, 1 मिनट और सही। बूढ़ा हंस गया, दोनों बस में बैठ गए, बस चल पड़ी। कुछ देर बाद बूढ़े ने पूछा, तुम बहुत परेशान लग रहे हो। वो खामोश रहा, फिर ना जाने
क्यों उसने अपना पूरा दिन उस अजनबी शख्स को बता दिया। वर्क पाठ खाब परेशान सब कुछ बूढ़ा खामोशी से सुनता रहा। आखिर में उसने खिड़की से बाहर देखा और कहा, कभी कभी एक दिन खराब होता है, जिंदगी नहीं। वो शख्स कुछ न बोला। बूढ़ा फिर बोला, तुमने आज क्या खोया? उसने जवाब दिया, एक मौका। और क्या पाया? वो सोच में पड़ गया, फिर बोला, कुछ नहीं। बूढ़ा मुस्कुराया, तुमने आज ये सीखा कि तुम एक गलती से खत्म नहीं हो जाते। वो खामोश रहा, पूरे नए तूने से एक पुरानी खड़ी निकारी, ये देख रहे हो। वो शख्स में खरी की तरफ देखा, ये मेरे मातती थी